अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी डॉक्टर अवैस अहमद। आज के म्यूटेट का टेस्ट हो गया कि म्यूटेट टेस्ट वाज वेरी वेरी डिफिकल्ट। यानी ये इंडिकेट से भी ज्यादा डिफिकल्ट था और सिलेबस को भी फॉलो नहीं किया था, क्योंकि हाई लेवल की चीजें इसमें बहुत ज्यादा थी। आज उन्होंने जो पैटर्न दिया था वो पैटर्न भी सही तरह से फॉलो नहीं किया था। 15 सीक्वेंस थे इसमें से। अब के म्यूटेट के पेपर को सॉल्व करते हैं, जो हुआ सो हुआ। डन इज डन। वी कैन यू वाले इसलिए करते हैं कि आप लोग नेक्स्ट जो आने वाला टेस्ट है उसमें अप्लाई करें, जस्ट फॉर बिजनेस पर्पस। तो सॉल्व करते हैं आज के एमकेट की पास्ट पेपर, पूरी कंप्लीट और डिटेल करेक्ट की है, मैंने खुद बनाई है। सारी चीजें आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ विद फुल एक्सप्लेनेशन। सबसे पहले जो एमसीक्यूज है वो है साइफिलिस काज। साइफिलिस ये स्टडी है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। इसका मेन काज क्या है? साइफिलिस का जो काज है वो है ट्रिकोनिमा पेलेडम। ट्रिकोनिमा पेलेडम की वजह से साइफिलिस होता है। मतलब आपके बदन पे रैशेज आने लगते हैं, फिर प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी साइफिलिस के कई स्टेजेस होते हैं। अब चलो एक्सप्लेनेशन ज्यादा नहीं करते, दूसरे एमसीक्यूज की तरफ आते हैं। मोनोहाइब्रिड क्रॉस रिजल्ट इन। अगर मोनोहाइब्रिड क्रॉस हम करें तो इसके रिजल्ट में फिनोटाइप की रेशियो क्या होगी? जो डोमिनेंट फिनोटाइप है, डोमिनेंट और जो रेसेसिव है, इनकी रेशियो क्या होगी? अगर हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस करें तो जो डोमिनेंट है तो उसकी फिनोटाइप मतलब फिजिकल अपीयरेंस की रेशियो होगी 3, ज्यादा होगी, और सिर्फ 1% होगा रेसेसिव। मतलब अगर हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस करें तो इसमें से 25% रेसेसिव करेक्टर आएगा, रेसेसिव फिनोटाइप अपीयर होगा, और इसमें जो बकाया 75% है ये डोमिनेंट अपीयर होगा। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस रिजल्ट इन 3:1। जीन पर एक सब्सटेंस, एक सब्सटेंस के लिए जीन कौन से क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होता है? तो ये प्रेजेंट होता है क्रोमोसोम नंबर 19, इसके शॉर्ट आर्म पे क्रोमोसोम नंबर 19 पे। अब एक और क्वेश्चन है केमिस्ट्री का, सिंपल क्वेश्चन है, नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करने हैं हमें। मास दिया है ऑक्सीजन का, ग्राम में दिया है 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन है कार्बन डाइऑक्साइड के खास मोल्स में, हमें इसके मोल्स फाइंड करने हैं। नंबर ऑफ मोल्स हमें नहीं दिए, ग्राम में इतने आने दिए हैं। पहले हमने मोलर मास फाइंड करना है। मोलर मास सिंपल आप कार्बन डाइऑक्साइड का फाइंड कर सकते हैं। कार्बन का है 12, इसी तरह ऑक्सीजन का 16, तो टोटल मोलर मास आपके साथ बन जाएगा 32। कितना बन जाएगा? 32। मोलर मास फाइंड करके आप लोग इस फार्मूला में पुट कर सकते हैं, गिवन मास डिवाइडेड बाय मोलर मास विल गिव अस नंबर ऑफ मोल्स। तो नंबर ऑफ मोल्स होंगे 0.5, 16 बाय 32, 0.5 आर नंबर ऑफ मोल्स। एक और क्वेश्चन है कि इसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेजेस कौन से नहीं है? एमसीक्यू नंबर 5। एनोडिक रेज ऐसे है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं है, बाकी एक्स रेज, गामा रेज या इंफ्रारेड रेज वो सारे के सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज हैं। ये एनोडिक रेज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज में नहीं आते। एमसीक्यूज नंबर 6। मॉलिक्यूल है जीरो डाइपोल मोमेंट, वो मॉलिक्यूल जिसका डाइपोल मोमेंट जीरो होता है वो कौन सा है? तो BF3 यानी बोरान ट्राइफ्लोराइड, ये एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है और नॉन पोलर मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट जीरो होता है। तो नॉन पोलर मॉलिक्यूल है BF3 और इसका डाइपोल मोमेंट जीरो है। करेक्ट ऑप्शन इज BF3। तो नंबर MCQs, कंपाउंड हैविंग हाईएस्ट आयनिक कैरेक्टर, वो कंपाउंड जिसका आयनिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा है तो वो है HF, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बहुत हाई है हाइड्रोजन और फ्लोरीन में, तो इसलिए इसका आयनिक कैरेक्टर ज्यादा है। और HI की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इतनी नहीं है, तो सबसे जो लीस्ट आयनिक कैरेक्टर है वो HI में है, हाइड्रोजन आयोडाइड, और सबसे जो हाईएस्ट आयनिक कैरेक्टर है वो है HF में। अब आते हैं 8 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। मॉलिक्यूलर शेप ऑफ केमिस्ट्री, अमोनिया का मॉलिक्यूलर शेप क्या है? ज्योमेट्रिकल शेप। तो अमोनिया का मॉलिक्यूलर शेप है ट्राइगोनल पिरामिडल। ट्राइगोनल पिरामिडल इज करेक्ट ऑप्शन। आते हैं एमसीक्यू नंबर 9 की तरफ। इन टू इन ऑर्बिटल ओवरलैप रिजल्ट इन सिग्मा बॉन्ड। अगर दो ऑर्बिटल है वो इन टू इन ओवरलैप करे, लाइक इसी तरह वो ओवरलैप करे, तो इसके रिजल्ट में कौन सा बॉन्ड बनेगा? इसके रिजल्ट में बनेगा सिग्मा बॉन्ड। अगर दो ऑर्बिटल इन टू इन ओवरलैप करे तो इसके रिजल्ट में बनेगा सिग्मा बॉन्ड। इट वाज वेरी इजी एमसीक्यूज। अब 10 नंबर एमसीक्यूज, यूनिट ऑफ सेकंड ऑर्डर रेट कांस्टेंट क्या होगा? अब ये डिपेंड करता है रिएक्शन पे। एमसीक्यूज में कंट्राडिक्शन है, एमसीक्यूज सही नहीं दिया क्योंकि यहाँ पे उन्होंने रिएक्शन मेंशन नहीं किया कि कौन सा रिएक्शन में, तो यूनिट वेरी करता है रिएक्शन के लिहाज से। लेकिन आपने देखना है इसमें मोलरिटी पर सेकंड को, जिस यूनिट में मोलरिटी पर सेकंड हो तो वो यूनिट करेक्ट ऑप्शन है। मोलरिटी पर सेकंड इज द
यूनिट ऑफ सेकंड ऑर्डर रेट कांस्टेंट, यानी K2 का जो यूनिट है वो है मोलरिटी पर सेकंड। अब आते हैं 11 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। 11 नंबर एमसीक्यूज में क्या कहते हैं कि आइसोमर इंट्रासीन का कौन सा है, जो नीचे है उनमें से। आइसोमर का मतलब है मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है और स्ट्रक्चरल फार्मूला वेरी करता है। तो इंट्रासीन का जो आइसोमर है वो है फेनोल्फ्रीन। इंट्रासीन का आइसोमर है फेनोल्फ्रीन। एमसीक्यूज नंबर 12, H2 मॉलिक्यूल में, हीलियम में, एटम में, N2 में, कार्बन डाइऑक्साइड में, इसमें से कौन सा ऐसा होगा जो कम टाइम लेगा डिफ्यूजन में, मतलब ये रेपिडली डिफ्यूज होगा। अगर एक कंटेनर है उसमें ये सारे गैसेस पड़े हैं तो कौन सा गैस ऐसा होगा जो रेपिडली यानी कम टाइम में जल्दी जल्दी डिफ्यूज हो जाए। तो इसमें से जो सबसे लाइटेस्ट एटम है, मॉलिक्यूल है, वो है H2 का। तो H2 फास्टेस्ट डिफ्यूज होगा। फास्टेस्ट जो डिफ्यूज होगा तो वो कम टाइम लेगा, इसलिए H2 इज द करेक्ट ऑप्शन। यानी हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है, H2 हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है और सिंपल H हाइड्रोजन एटम है। अब हमें एक प्रिंसिपल क्वांटम नंबर दिया है 13 नंबर एमसीक्यूज में। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर अगर हमारे साथ है 4, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, सिंपल 2 फार्मूला में पुट करें तो आ जाएंगे 32 इलेक्ट्रॉन्स। उस एटम में होंगे 32 इलेक्ट्रॉन्स, जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, 4। अच्छा, आते हैं 14 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। 14 नंबर एमसीक्यूज में हमें कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स दिए हैं और कहते हैं कि इसकी रिएक्टिविटी के लिहाज से करेक्ट ऑर्डर क्या होगा, यानी किसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी, फिर उसके बाद किसकी होगी और लास्ट में किसकी होगी। तो 3 हमें दिए है, इथाइल क्लोराइड, एनहाइड्राइड और ईस्टर। तो एग्जैक्ट रिएक्टिविटी ऑर्डर जो लास्ट वाला ऑप्शन है उसमें ये है, इथाइल क्लोराइड इज ग्रेटर देन एनहाइड्राइड एंड एनहाइड्राइड इज ग्रेटर देन ईस्टर, ये करेक्ट ऑप्शन है। अब आते हैं 15 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन क्या है, जब हाइड्रोजन ऑक्सीडेशन नंबर डिपेंड करते हैं। ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। जब हाइड्रोजन किसी दूसरे एटम को इलेक्ट्रॉन दे दे तो इसको हम कहते हैं ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन ऑफ हाइड्रोजन वेरी करता है। अगर हाइड्रोजन के साथ क्लोराइड मिल गया तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर 1 होगा, क्योंकि हाइड्रोजन क्लोराइड को देगा, यानी क्लोराइड हाइड्रोजन से लेगा तो ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, +1। +1 का मतलब ये हाइड्रोजन ने दिया है। अब आते हैं NaH की तरफ। अगर NaH को देखा जाए तो यहाँ पे हाइड्रोजन सोडियम से लेता है एक इलेक्ट्रॉन, तो हाइड्रोजन पे हाइड्रोजन रिड्यूस हो जाएगा तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर -1 में आ जाएगा। इसी तरह अगर एलिमेंटल फॉर्म ऑफ मॉलिक्यूलर फॉर्म ऑफ हाइड्रोजन को देखा जाए तो वहां पे इसका 0 है, तो इसका मतलब है +1 भी हो सकता है, +2 भी हो, -1 भी हो सकता है और 0 भी हो सकता है। करेक्ट ऑप्शन इज आल वाला करेक्ट ऑप्शन है। आते हैं एमसीक्यूज नंबर 16। वीडियो स्किप ना करें क्योंकि ये करेक्ट ऑप्शन है, बहुत मुश्किल से बनाई है, खाना भी नहीं खाया मैंने, कॉन्फ्रेंस में था एक सेशन में, उसी सेशन में जल्दी जल्दी आप लोगों के लिए ये की बनाया, फिर लिख लिया कि आप लोगों को कोई एक्सप्लेनेशन के साथ शेयर करता है कि आप लोगों को कोई क्वेरी ना हो और ना आप लोगों को कोई गलत गाइड करे। जस्ट वॉच इट टू द एंड। एमसीक्यूज नंबर 16। लिक्विड हैविंग लीस्ट वेपर प्रेशर, वो लिक्विड जिसका वेपर प्रेशर सबसे कम है। मुख्तलिफ किस्म के भी है, तो इसमें से हेप्टेन जितना ज्यादा हो जाएगा, मतलब ब्यूटेन होगा, फिर पेंटेन होगा, फिर हेक्सेन होगा, तो वेपर प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा। तो हेप्टेन का वेपर प्रेशर है 4.8 किलो पास्कल, सबसे लोवेस्ट है हेप्टेन का। हेप्टेन इज करेक्ट ऑप्शन। 17 रिवर्सिबल रिएक्शन, कैटलिस्ट इंक्रीज स्पीड ऑफ। देखिए मैं आप लोगों को एक एक चीज समझाना चाहता हूँ, ये आपको आने वाले टेस्ट में ही फायदा देगी, आपकी इंफॉर्मेशन में भी इजाफा करेगी। कंसेप्ट बेस्ड चीजें समझाना चाहता हूँ, ये चीजें तो मैंने 4 साल पहले पढ़ी है लेकिन अभी भी कुछ कंसेप्ट है। रिवर्सिबल रिएक्शन कैटलिस्ट इंक्रीज स्पीड ऑफ। रिवर्सिबल रिएक्शन वो होता है जिसमें से अगर कुछ खास अमाउंट जाए फॉरवर्ड में तो फिर एक खास अमाउंट रीच होने के बाद रिएक्शन वापस आ जाता है बैकवर्ड में और एक इक्विलिब्रियम मेंटेन होता है इसमें। तो रिवर्सिबल रिएक्शन में मतलब फॉरवर्ड रिएक्शन भी होता है और बैकवर्ड रिएक्शन भी होता है रिवर्सिबल में। अब कैटलिस्ट वो सब्सटेंस होता है जो स्पीड ऑफ रिएक्शन को ज्यादा करता है। अगर कैटलिस्ट आ जाए यहाँ पे एक्ट करे तो ए से कन्वर्ट होकर प्रोडक्ट बी बनेगा, अगर बी ज्यादा हो गया तो बी पे एक्ट करेगा प्रोडक्ट ए बनेगा। अगर कैटलिस्ट रिवर्सिबल रिएक्शन में आएगा तो ये फॉरवर्ड रिएक्शन को भी ज्यादा करेगा और रिवर्स रिएक्शन को भी ज्यादा करेगा। एमसीक्यूज नंबर 17 तो हो गया भाई। अब आते हैं 18 की तरफ। बॉडी एक बॉडी है,
सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म कर रही है, उसकी एक्सेलरेशन गिवन है 12, वेलोसिटी गिवन है 6 मीटर पर सेकंड। अब हमें कहते हैं कि एम्पलीट्यूड मालूम करें इसकी, तो एम्पलीट्यूड मालूम करें इसकी। एम्पलीट्यूड सिंपल है, आप लोग को पता होगा, ये सिंपल फार्मूला इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया। तो इसका एम्पलीट्यूड है 3 मीटर। एम्पलीट्यूड वो पॉइंट होता है कि मैक्सिमम ये कौन से लिमिट तक पहुंच जाता है, लाइक इट इज सिंपल हार्मोनिक मोशन। तो मैक्सिमम ये एक बार फॉर एग्जांपल हमने ट्राई किया है, तो मैक्सिमम ये कहां तक पहुंचता है, इट इज द एम्पलीट्यूड। The amplitude in this case is 3 meter is correct option. MCQ नंबर 19 में कहता है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऑफ स्ट्रिंग। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऑफ स्ट्रिंग का क्या रिलेशन है नीचे वेरिएबल्स के साथ। मुख्तलिफ किस्म के वेरिएबल्स ये है, लेकिन इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो ये है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऑफ स्ट्रिंग इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ। लेंथ को ये इनवर्सल प्रोपोर्शन है, और ये हमें बताती है मर्सनिस लॉ। मर्सनिस लॉ के मुताबिक फ्रीक्वेंसी of string is inversely proportional to the length of string। अगर लेंथ ज्यादा होगा तो ये कम होगा, ये कम होगा तो ये ज्यादा होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। चलो भाई आते हैं 20 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। एमसीक्यूज नंबर 20 में कहते हैं अगर डिस्टेंस 0 है, डिस्प्लेसमेंट भी 0 है, तो हमारे साथ अगर डिस्टेंस 0 है तो डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। डेफिनेटली डिस्टेंस 0 होगा तो डिस्प्लेसमेंट भी 0 होगा। अगर हमें इस तरह कहा जाए कि डिस्प्लेसमेंट इज 0, ये सर्कल है, इसमें डिस्प्लेसमेंट 0 है, क्योंकि सर्कुलर पॉइंट इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम है, तो सर्कल में डिस्प्लेसमेंट 0 होता है, लेकिन डिस्टेंस 0 नहीं होता। अब हमें कहा गया है, थोड़ा ट्रिक दिया है कि डिस्टेंस यहाँ पे 0 है तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट तो डेफिनेटली 0 होगा। 20 नंबर एमसीक्यूज में 0 ऑप्शन इज करेक्ट। बट 21 नंबर में क्या कहते हैं, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ आवर एंड ऑफ वॉच। घड़ी को आपने देखा होगा, उसमें दो वॉच हो, दो हैंड होते हैं उसके, एक होता है मिनट हैंड और एक होता है आवर हैंड। आवर हैंड का मतलब जो जिसके हिसाब से हम कहते हैं कि अब 8 घंटे हो गए, 9 घंटे हो गए, और मिनट हैंड का मतलब है 2 मिनट हो गए, 3 मिनट हो गए। तो हमें कहते हैं कि एंगुलर वेलोसिटी ऑफ आवर हैंड, एक घड़ी में आवर हैंड जो है, आवर हैंड, तो इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी। तो 5/6 ये एक शॉर्ट ट्रिक है। 5/6 5 की एक स्पेसिफिक वैल्यू है, वो आप लोगों को पता है 22/7। तो 5/6 करें तो रेडियन पर आर आप लोगों के साथ आ जाएगा 0.53। मुझे पी और एफ में डिफरेंशिएशन थोड़ा मुश्किल होता है, तो आप लोग इसको माइंड ना करें। 0.53 एंगुलर वेलोसिटी ऑफ आर इज द करेक्ट एंगुलर वेलोसिटी ऑफ आर एंड ऑफ वॉच इज 0.53। अब आते हैं 22 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। रेडियस ऑफ अल्फा इज 4 टाइम्स दैट ऑफ ड्यूट्रॉन। हमें एक एमसीक्यू दिया है, उसमें कहते हैं कि अल्फा और ड्यूट्रॉन ये दोनों एंटर होते हैं, कुछ इसी तरह का स्टेटमेंट है। तो इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है वो है 1/4। 1/4 क्योंकि अल्फा का जो रेडियस, अल्फा का जो वेट है, मास है, वो ज्यादा है ड्यूट्रॉन से 4 टाइम, तो इसकी जो रेशो है वो 1/4 आती है। करेक्ट ऑप्शन इज 1/4। अब आते हैं एक शख्स है, एक सिनारी है, उसके साथ एक बकेट है, बाल्टी है। बाल्टी का जो वेट है, वेट वो है 50 न्यूटन। एक बंदा है, वो बाल्टी अपने हाथ में लिया हुआ है, वो कहते हैं कि 7 मीटर वो हॉरिजॉन्टली जाता है, ट्रिकी एमसीक्यूज। फिर वो कहते हैं कि 5 मीटर वो ऊपर जाता है। तो 7 मीटर के साथ हमारा कोई कंसर्न नहीं है, यहाँ पे हमने सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल डिस्टेंस को देखना है कि वर्क डन हमारे साथ अगेंस्ट कितने डिस्टेंस का हुआ है। तो वर्क डन का एक सिंपल फार्मूला है, वो है W इज इक्वल टू F.D। F यहाँ पे फोर्स की वेट है वो है 50 न्यूटन, और वर्टिकल डिस्टेंस है 5 मीटर। तो वर्क डन टोटल आ जाएगा 250 जूल। जूल इज द यूनिट ऑफ वर्क। बहुत सिंपल है, थोड़ा सा वेट करें कि मैं इस पेजेस को फ्लिप करूँ, मजीद भी आप लोगों के साथ इंटरेस्टिंग एमसीक्यू शेयर करता हूँ, और आप लोग की जो पूरी हो सेमिकेट के लिहाज से वो या इंडिकेट के लिहाज से तो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। अब आते हैं एमसीक्यू नंबर 24 की तरफ। रिलीज ऑफ एनर्जी फ्रॉम सन। कहते हैं कि सन से जो एनर्जी रिलीज होती है तो वो किस प्रोसेस के जरिए से रिलीज होती है। देख, 2 टाइप ऑफ रिएक्शन हमने फिजिक्स में पढ़ा है। एक रिएक्शन होता है फ्यूजन रिएक्शन, एक होता है फिजन रिएक्शन। वह मुझे अभी भी याद है, फ्यूजन और फिजन। फ्यूजन के प्रोसेस में क्या होता है, 2 मॉलिक्यूल होते हैं, वो कंबाइन हो जाते हैं, इसके रिजल्ट में एक लार्जर मॉलिक्यूल बन जाता है और एनर्जी स्टोर होती है। 2 molecules get combined
लार्जर मॉलिक्यूल और एनर्जी स्टोर होती है, ये इट इज कॉल्ड फ्यूजन प्रोसेस। अब फिशन के प्रोसेस में क्या होगा, एक लार्जर मॉलिक्यूल स्प्लिट होगा स्मॉलर मॉलिक्यूल में और एनर्जी रिलीज होगी। तो अगर इसमें क्लियरली लिखा है रिलीज ऑफ एनर्जी, अगर रिलीज ऑफ एनर्जी है तो ये प्रोसेस कौन सा हो गया, फिशन का प्रोसेस। तो रिलीज ऑफ एनर्जी फ्रॉम द सन अकर ड्यू टू द फिशन प्रोसेस। एमसीक्यू नंबर 25, हमें कहा गया है कि एक बिल्डिंग है, उसकी टोटल हाइट है 80 मीटर, ग्रेविटी डेफिनेटली है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हमें कहते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है 80 मीटर से हम नीचे फेंकते हैं, तो कितने टाइम में ये ग्राउंड तक पहुंच जाएगा, टाइम कितने टाइम में पहुंच जाएगा भाई, 80 मीटर का डिस्टेंस है। एक वो स्टेटमेंट वो देते हैं कि ये रेजिस्टेंस को आप लोग नेग्लेक्ट करें, ये रेजिस्टेंस को आप लोग नेग्लेक्ट करें, इसलिए हमने 2 लिया है। अगर ये रेजिस्टेंस होता तो फिर हम 9.8 लेते। वो कहते हैं कि हवा की रेजिस्टेंस को आप लोग इग्नोर करें और हमें कहे कि यार कितना टाइम लेगा, तो इसके लिए सिंपल एक ट्रिकी फार्मूला है, टी स्क्वायर इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई बाय हाइट डिवाइडेड बाय ग्रेविटी। तो वैल्यूज को पुट करके सिंपली आप लोगों के साथ आ जाएगा 4 सेकंड, यानी 4 सेकंड में ये ऑब्जेक्ट 80 मीटर के टावर से नीचे ग्राउंड तक आ जाएगा। वेरी सिंपल, ये फार्मूला अपने साथ नोट करें आने वाले टेस्ट के लिए, टी स्क्वायर इज इक्वल टू 2h बाई जी। 26 नंबर एमसीक्यूज की तरफ आते हैं। ये एक सिनारी दिया है कि टर्मिनल नॉट कनेक्टेड विद ग्राउंड। अगर टर्मिनल इस तरह का स्टेटमेंट है तो इसमें जो और उसकी पोटेंशियल कहते हैं कि पोटेंशियल इसकी इतनी है, टर्मिनल ग्राउंड के साथ कनेक्ट भी नहीं है लेकिन फिर भी कहते हैं कि पोटेंशियल इतनी है, तो ये एक वर्चुअल ग्राउंड है। वर्चुअल का मतलब होता है ख्याली ग्राउंड है, कनेक्टेड नहीं है तो फिर तो ख्याली हो गया ना। तो पूरा स्टेटमेंट अब मुझे याद नहीं है ये, लेकिन इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है वर्चुअल ग्राउंड, क्योंकि अब लोग हम वीडियोस करते हैं तो हमें ये चीजें ज्यादा याद नहीं होती, लेकिन जो करेक्ट ऑप्शन है वो आप लोग वर्चुअल ग्राउंड को टच लगा दो। एमसीक्यू नंबर 27, फैराडे लॉ। फैराडे लॉ के मुताबिक ईएमएफ एक कॉइल है, इसमें ईएमएफ किस चीज पे डिपेंड करता है, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स पे। अगर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आएगा तो ईएमएफ भी चेंज होगा। ये किस लॉ का स्टेटमेंट है, फैराडे लॉ। फैराडे लॉ के मुताबिक ईएमएफ डिपेंड करता है चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। ये भी हो गया। अब आखिर में आप लोगों ने मुझे बताना है कि आप लोग के कितने मार्क्स आ गए इस टेस्ट में, मस्ट आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है। एमसीक्यू नंबर 28, एम्प्टी वेसल फिल्ड विद वाटर। हमें कहते हैं कि ये एक बकेट है, इसमें हमने अभी वाटर नहीं डाला, बाल्टी है इसमें पानी नहीं है, अब हमने इसमें पानी डाल दिया। जब पानी डाल दिया तो इसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी या ज्यादा। देख इस फिनोमेना आपको कहते हैं मास लोडिंग। जब आप मास को ज्यादा करोगे ना तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। अब मास बाल्टी की ज्यादा होगी तो फ्रीक्वेंसी डेफिनेटली कम होगी, तो फ्रीक्वेंसी विल बी डिक्रीज क्योंकि मास हमारे साथ ज्यादा हो गया। एमसीक्यू नंबर 29, कहते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड। ये हमारे साथ एक नियॉन का लाइट है, उसमें कहते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड इसमें नियॉन में एज कम्पेयर टू स्पीड ऑफ साउंड इन एटमॉस्फेयर कितना होगा। तो अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो ऑलमोस्ट 1 पॉइंट समथिंग आता है, 1.00 इस तरह का कुछ आता है। तो 1 को हम यूनिटी लिखे थे तो 1 के करीब आता है, इसलिए हम कहते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड अगर नियॉन में और स्पीड ऑफ साउंड एटमॉस्फेयर में ये दोनों बस करेक्ट आते हैं, मतलब यूनिटी के करीब आते हैं इन दोनों की रेशो। एमसीक्यू नंबर 30, टेंशन इन द स्ट्रिंग रिमेन्स कांस्टेंट। लेंथ भी कांस्टेंट होता है लेकिन जो गिवन स्टेटमेंट है उसके मुताबिक इस इन्होंने अजीब सा टेस्ट बनाया है, हर चीज को मेंशन नहीं किया है। टेंशन इन द स्ट्रिंग रिमेन्स कांस्टेंट ये करेक्ट ऑप्शन है। एमसीक्यू नंबर 31, ये इंग्लिश का एमसीक्यू है। कहते हैं आई एम होपिंग टू हियर सम सोन, तो खाली में आता है सम न्यूज, सम न्यूज इस वाला न्यूज, सम इस, ठीक है ना। मैंने कुछ पोस्टर भी बोल दिया सिर्फ इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए, क्योंकि जब वीडियो लिंक जाती है तो फिर आप लोग बोर हो जाते हैं। अब आ जाते हैं 32 नंबर एमसीक्यू की तरफ। इम्नीजिया, इम्नीजिया ये तो मेडिकल टर्म है, ये एमसीक्यू शामिल नहीं करना चाहिए था क्योंकि हायर लेवल की चीज है। इम्नीजिया का मतलब होता है लॉस ऑफ मेमोरी। इसमें 2 टाइप्स होते हैं, रेट्रोग्रेड एंड इंटीरोग्रेड। रेट्रोग्रेड का मतलब ये हो गया कि आप पास्ट को भूल गए, माजी की चीजें आपको याद नहीं होती। इंटीरोग्रेड का मतलब हो गया कि जो आने वाली चीजें हैं वो आपसे भूल जाते हैं। पास्ट की चीजें तो आपको याद होती है इंटीरोग्रेड में, लेकिन जो करंट चीजें आपके साथ नहीं होती है वो न्यू चीज आपको याद नहीं होती। तो ट्रामा की वजह से भी हो सकता है, कई बीमारी की वजह से भी हो सकता है, डिमेंशिया की वजह से भी हो सकता है। इंशाल्लाह मेडिकल में की सब चीजें सीख लोगे। 33, ग्रेनेटी ये एक इंग्लिश वर्ड है, इसका मतलब क्या होता है, ये एक इटालियन वर्ड है।
ब्रूनो से निकला है, जिसका मतलब होता है डार्क ईयर, डार्क ईयर है। 34 नंबर एमसीक्यूज, ये एमसीक्यूज भी शामिल नहीं करना चाहिए था। इसमें फूबिया को डिस्कस किया। फूबिया भी मेरा एक अलग वीडियो भी है, वो भी आप देख सकते हैं कि फूबिया क्या होता है और इसके कई टाइप्स है, वो मैंने अलग बनाई है, वो भी आप लोग मस्त देख ले। अब यहाँ पे मेंशन है क्लास्ट्रोफोबिया, एक साइकेट्रिक टर्म है। क्लास्ट्रोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ क्लोज स्पेसेस। एक बंदा है जो क्लोज स्पेसेस में नहीं जा सकता, मतलब बंद कमरे में वो नहीं रह सकता, बंद बिल्डिंग में वो नहीं रह सकता। वो कहता है कि मेरा दिल तंग होता है और मेरी सांस बंद होती है। तो इस कंडीशन को कहते हैं क्लास्ट्रोफोबिया, जिसमें एक शख्स जो क्लोज स्पेसेस होते हैं, क्लोज बिल्डिंग होते हैं, वहां पे नहीं जा सकता। 35 नंबर पे आते हैं सिनोनिम। सिनोनिम का मतलब होता है सिमिलर वर्ड। ऑक्सीमोरोन, ऑक्सीमोरोन का सिनोनिम क्या है? ऑक्सीमोरोन का सिनोनिम है पैराडॉक्स। पैराडॉक्स का मतलब ये होता है कि जो आपको मतलब जाहिरी तौर पर आपको लगता है कि चीज गलत है, लेकिन हकीकत में वो ठीक होता है। इस फिनोमेना को कहते हैं पैराडॉक्स। तो ऑक्सीमोरोन का करेक्ट ऑप्शन क्या है? सिनोनिम, पैराडॉक्स। 36 नंबर, 36 नंबर में कहते हैं कि इन एलाइनेबल की एजुकेशन राइट है, प्राइमरी राइट है, सेकेंडरी राइट है, या कौन सा राइट है? तो इन एलाइनेबल का मतलब क्या है? ये जुडिशियल टर्म है, मतलब अदालत के लोग इस्तेमाल करते हैं, राइट्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इन एलाइनेबल का मतलब ये हुआ कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, फर्स्ट जो पहला भी है और सबसे अहम भी है, जो सबसे जरूरी भी है। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन। 37 नंबर एमसीक्यूज है मल्फीजियन ट्यूब। मल्फीजियन ट्यूब्यूल्स कन्वर्ट हेट्रोजीनियस वेस्ट। मल्फीजियन ट्यूब्यूल क्या करता है? ये नाइट्रोजीनियस वेस्ट को कन्वर्ट करता है यूरिन में। यूरिया में नहीं, याद रखिए यूरिन और यूरिया आर टू डिफरेंट थिंग्स। किस चीज में? यूरिन में। अब आते हैं 38 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। फाइलम पोरेप्रा। फाइलम पोरेप्रा का कैरेक्टरिस्टिक क्या है? देख, कैरेक्टरिस्टिक का मतलब ये होता है कि एक खास चीज होता है, एक खास क्वालिटी जो कि दूसरे लोगों में नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ उसी चीज में होती है। तो फाइलम पोरेप्रा की एक खास क्वालिटी है, खास कैरेक्टर है, जो कि दूसरे फाइलम्स में नहीं है। वो है इसका सेल्स, कोनोसाइट्स। कोनोसाइट्स को आप लोग कॉलर सेल्स के नाम से भी जानते हैं। फाइलम पोरेप्रा का कैरेक्टरिस्टिक सेल्स है कोनोसाइट्स और कॉलर सेल्स। एमसीक्यूज नंबर 39, लाइफ साइकिल ऑफ ओबीलिया। लाइफ साइकिल तो आप जानते हैं, लाइफ साइकिल क्या होता है? मतलब एक पहले फर्टिलाइजेशन होता है, उम्री बनता है, फिर उसके बाद एक चीज बड़ा हो जाता है, मतलब इंसान, फिर उसके बाद मर जाती है। इस तरह पूरा एक लाइफ का साइकिल होता है। तो लाइफ साइकिल हर चीज का वेरी करता है। कुछ ऐसा है कि वो बर्डिंग के जरिए से, कुछ बाइनरी फिजन के जरिए से, मतलब अपने आप को दो में डिवाइड करते हैं, फिर वो मजीद दो में डिवाइड होते हैं। अच्छा, जो 39 वाला इंस्टीट्यूट है वो ये है कि लाइफ साइकिल ऑफ ओबीलिया। लाइफ साइकिल ऑफ ओबीलिया ये कौन से प्रोसेस के जरिए से होती है? तो लाइफ साइकिल ऑफ ओबीलिया होती है मेटाजेनेसिस के जरिए से, यानी अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। एक और इंस्टीट्यूट है क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और लाइफ में आप लोगों का बहुत काम आएगा। वो है कि इंट्रिंसिक फैक्टर बाइंड्स टू विटामिन बी 12। करेक्ट ऑप्शन इज विटामिन बी 12। इंट्रिंसिक फैक्टर का काम ये होता है कि ये विटामिन बी 12 की एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। ये फॉर एग्जांपल हमारा जीआईटी है, तो यहाँ पे इंट्रिंसिक फैक्टर आता है और विटामिन बी 12 के साथ बाइंड करता है और विटामिन बी 12 को एब्जॉर्ब करता है। विटामिन बी 12 का बहुत ज्यादा अहम फंक्शन है, खासकर आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। तो अगर और ब्लड के फॉर्मेशन हो, अगर विटामिन बी 12 ना हो तो आपको एक खास टाइप ऑफ एनीमिया होगा, जिसको हम कहते हैं परनीशियस एनीमिया। परनीशियस एनीमिया इज ड्यू टू विटामिन बी 12 डिफिशियंसी। अब आते हैं अच्छा 41 नंबर की तरफ। 41, इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेटर इन द हार्ट। ये कहते हैं कि हार्ट में इलेक्ट्रिक इम्पल्स कहाँ पे जनरेट होता है? आप लोगों को पता है कि हार्ट में इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट होते हैं। तो इनके हार्ट के सेल्स ऑटोमेटिक सेल्स होते हैं, ये अपना मतलब ये दूसरों से ऑर्डर नहीं लेते, क्योंकि इसमें एक खास जनरेटर होता है जिसको कहते हैं इस नोड। इस नोड का काम ये होता है कि ये इम्पल्स को जनरेट करता है, फिर ये इम्पल्स आता है और पूरे हार्ट में फैलता है। तो इस नोड इज द इम्पल्स जनरेटर। अब दूसरा क्वेश्चन भी हार्ट के चैप्टर से, इंटरवल ऑफ सिग्नल, जिसको पीआर इंटरवल भी कहते हैं, कि सिग्नल अब इस नोड में जनरेट हो गया। दूसरा नोड है जिसको कहते हैं एवी नोड, यानी एट्री वेंट्रिकुलर नोड, जो वेंट्रिकल में सिग्नल को फैलाएगा। इसी सिग्नल को जो इस नोड से आ रहा है, इस नोड से लेकर एवी नोड तक ये सिग्नल कितने टाइम में पहुंच जाएगा? तो इसकी एक वेरिएबल वैल्यू है, वो है 0.112 to 0.20 सेकंड। तो आपके बुक में 0.20 सेकंड, आपके जो एमसीक्यू है उसमें 0.20 सेकंड या 0.2 सेकंड इज द करेक्ट ऑप्शन।
अब आते हैं 43 नंबर एमसीक्यूज की तरफ। कहते हैं कि टी सेल्स मूव टू थाइमस फॉर सैचुरेशन। टी सेल तो पैदा होता है बोन मैरो में, बोन में पैदा होता है, सिंपली आप ऐसे कंसीडर करें, बोन मैरो में पैदा होता है, और फिर इसकी मैच्योरेशन, फिर सैचुरेशन नहीं, इसकी मैच्योरेशन फिर होती है थाइमस में। थाइमस जो कि हमारे नेक में होता है, तो टी सेल्स यहाँ से माइग्रेट करता है और थाइमस में फिर इसकी मैच्योरेशन होती है। थाइमस मैच्योरेशन करता है टी सेल्स की। टी सेल्स हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स है। 44 नंबर वैक्सीन अगेंस्ट डिप्थीरिया एंड टॉक्साइड। डिप्थीरिया को हम गले की बीमारी खनाफ भी कहते हैं, सिंपल उर्दू में टेटनस, टेटनी का नाम तो आप लोगों ने सुना होगा, वो जो रोड के इंजेक्शन लगाते हैं। तो इसमें कौन सा वैक्सीन इस्तेमाल होता है? टॉक्साइड। वैक्सीन के कई टाइप्स होते हैं ना, तो एक तो टॉक्साइड वैक्सीन इस्तेमाल करते हैं। डी और डी और टी, डिप्थीरिया और टेटनस, इनके जो वैक्सीन टाइप है वो है टॉक्साइड वैक्सीन। 45 में कहते हैं कि अगर ऐसा फिनोमेना आ गया, ब्लड है ये, ब्लड में 94.4 ml ऑफ ऑक्सीजन है 100 ml ब्लड में, 100 ml ब्लड में 94.4 ml ऑफ ऑक्सीजन ये जा रहा है, मतलब ब्लड कैरी करता है 94.4 ml ऑफ ऑक्सीजन एंड 100 ml ऑफ ब्लड। तो सैचुरेशन ब्लड की कितनी होगी? तो सैचुरेशन होगी 100%, क्योंकि टोटल जो कैपेसिटी है ब्लड की, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी वो है 94.4 ml। सो 100% कैपेसिटी होगी। अगर 90 हमें 19 यहाँ पे दिया होता तो फिर स्टेटमेंट चेंज, फिर यहाँ पे सिचुएशन 98 होता। अब 19.4 दिया है तो सिचुएशन होगा 100। तो कोविड के पेशेंट के लिए जो सिचुएशन चेक करते हैं, पल्स ऑक्सीमीटर इस उंगली को लगाते हैं, तो उससे चेक करते हैं कि आपके ब्लड में ऑक्सीजन सही तरह से जा रहा है या नहीं। 46 नंबर एमसीक्यूज, ये स्लाइडिंग फिलामेंट हाइपोथेसिस को आप लोगों ने पढ़ा होगा ना, मसल के चित्र में, मसल कैसे कंट्रैक्ट होता है, फिर उसमें मुख्तलिफ किस्म के जोन है, एक जोन हो गया, आई बैंड हो गया, इसी तरह। तो इसमें हम सिर्फ और सिर्फ उस स्टेटमेंट की तरफ आते हैं जिसके साथ हमारा कंसर्न है। यहाँ पे उन्होंने दिया है कि ए बैंड रिड्यूसेस, आपके इसी में दिया है एमसीक्यूज में, तो ए बैंड रिड्यूस नहीं होता बल्कि ए बैंड कांस्टेंट रहता है। ए बैंड रिमेन्स कांस्टेंट, सुई वाला ऑप्शन गलत है, मतलब ये फॉल्स स्टेटमेंट है। तो एमसीक्यूज आपका कौन सा हो गया करेक्ट नंबर एमसीक्यूज? ए बैंड डज नॉट रिड्यूस, ए बैंड रिमेन्स कांस्टेंट। 47 नंबर एमसीक्यूज में कहते हैं हेवर्जन की नाम, बहुत सिंपल है, बुक स्टेटमेंट है, बोन में होता है, कैरेक्टरिस्टिक है, सिर्फ बोन में होता है, बाकी जगह में नहीं होता। एड्रेनलिन, एड्रेनलिन तो आप लोगों से आज बहुत ज्यादा आप लोगों की बॉडी में सिक्रेट हुआ होगा। जब आप लोग टेस्ट के लिए जाते हैं और आप शेयरिंग आ जाती है तो एक साल बिका जाता है एड्रेनलिन। जब आप स्टेज पे जाते हैं और आपको डर आने लगता है, आपका हार्ट बीट ज्यादा हो जाता है, तो इसकी क्या कहते हैं एड्रेनलिन। तो एड्रेनलिन की मेटाबॉलिज्म के लिए, इसकी हाइड्रोलिसिस के लिए हमारे बॉडी में केमिकल है जिसको कहते हैं मोनो अमाइन ऑक्सीडेज। इसलिए जो डिप्रेशन के पेशेंट होते हैं, जिनका हार्ट बीट ज्यादा होता है, जो पैनिक होते हैं, तो उसको फिर हम देते हैं इनेओ इनहिबिटर। नॉर्मली मोनो अमाइन ऑक्सीडेज का काम ये होता है कि इसकी हाइड्रोलिसिस करते हैं, इसकी मेटाबॉलिज्म करते हैं। अगर हम इनेओ इनहिबिटर दे दें तो इसकी हाइड्रोलिसिस नहीं होगी, एड्रेनलिन पे रह जाएगा। अब एड्रेनलिन का हमारी बॉडी में बहुत अहम फंक्शन भी है, तो मैंने आप लोगों के साथ सिंपल एक फिजियोलॉजिकल प्लान शेयर किया। 49 नंबर एमसीक्यूज, रेस्टिंग पोटेंशियल ऑफ नर्व, रेस्टिंग पोटेंशियल ऑफ नर्व सिंपली -17। नर्व और न्यूरॉन में आप लोग डिफरेंस जानिए। रेस्टिंग पोटेंशियल ऑफ नर्व है -17 मिली वोल्ट। टेस्टोस्टेरोन, द लास्ट बट नॉट द लीस्ट, टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करता है लिबिक सेल, ये मेल सेक्स केमिकल है। इसका काम ये होता है कि आपको सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक को डेवलप करता है, आपके स्पर्म की क्वालिटी को एनहांस करता है, आपकी आवाज को मर्द वाला बना देता है, आपके मसल्स को स्ट्रेंथन कर देता है, बहुत ज्यादा काम करता है टेस्टोस्टेरोन। और जिसके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन ज्यादा होगा तो इसका हेयर फॉल भी ज्यादा होगा। इसलिए अगर आप लोग देखें तो जो इफिनियट होते हैं, जो हिजड़े होते हैं, तो उनके बाल नहीं गिरते क्योंकि उन लोगों में टेस्टोस्टेरोन नहीं होता। टेस्टोस्टेरोन मेल में होता है, ये मेल सेक्स केमिकल है। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोग का टोटल स्कोर कितना रहा, आप लोग के जहन में जो भी क्वेरी है वो मेरे साथ लाजमी कमेंट सेक्शन में शेयर करें। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज।